कैसे हो आप लोग। मेरा नाम परी और ये मेरा छोटा भाई ओम है। आज हम लोग आए हैं स्टेशन और आज मैं आपको पूरा व्यू दिखाने वाली हूँ। स्टेशन हमारा कैसा है और हम लोग कहाँ पे रहते हैं, हमारा कॉलोनी कहाँ पे। तो मेरे पापा रेलवे स्टाफ है तो हम लोग कॉलोनी में ही रहते हैं, तो ज़्यादा दूर नहीं है स्टेशन कॉलोनी से। तो हम लोग आए स्टेशन आज घूमने के लिए और सोचा कि व्लॉग बना लेते हैं। तो आज मैं पूरा आपको स्टेशन का व्यू दिखाने वाली हूँ और चलो स्टार्ट करते हैं। फिर आगे बढ़ने से पहले प्लीज़ सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो चलो स्टार्ट करते हैं। पहले हम पूरा स्टेशन का आपको आगे से व्यू दिखा देते हैं। अब हम लोग ने पूरा स्टेशन का व्यू सामने से दिखा दिया है, तो चलो अब चलते हैं ऊपर की साइड। चलिए वहाँ ऊपर के साइड चलते हैं। हम लोग अभी प्लेटफॉर्म पे जा रहे हैं। उस साइड देखो आम का पेड़ है। हम तो आगे से आ गया। तो चलो ऊपर चलते हैं अब। सीढ़ी चढ़ रहे हैं। अम्मागुड़ा लिखा है पीछे, अम्मागुड़ा रेलवे स्टेशन। तो अब हम लोग आगे से व्यू दिखा देते हैं ऊपर प्लेटफॉर्म से, ठीक है। चलो पहले दिखाते हैं फिर उधर दिखाते हैं फिर उधर दिखाते हैं पीछे। तो चलो देखते हैं। से जाएंगे, उधर सीढ़ी है, उस साइड से जाना, जल्दी पहुंच जाएंगे। नहीं चलो, रेल पार नहीं करना। क्यों? मैं जाऊँ। ओम ठीक, चलो। तो इसमें तो दो चार सीढ़ी है और उधर का भी 4 सीढ़ी। थोड़ी थोड़ी बारिश टाइप हो रही है तो आपको व्यू भी अच्छा दिख सकता है। तो आप साइड में भी दिखाएंगे कैसा होता है ऊपर से, और इधर भी। चलो चलते हैं। इधर आम के पेड़ हैं सारे, ये देखो। आम भी अच्छा है ना। बहुत अच्छा व्यू है हम लोग के उस साइड स्टेशन के, तो बहुत ही ब्यूटीफुल व्यू है। सबको दिखाऊंगी मैं। आप यहाँ पे ये दिखाएंगे, वहाँ का भी और यहाँ का भी। अब मैं आपको दिखाती हूँ, ठीक है। अब आगे चलते हैं और उसका भी व्यू दिखाएंगे।
हम लोग देखते हैं, आगे चलते हैं, नीचे जाते हैं, नीचे का भी दिखा देती हूँ। यहाँ पे भी अच्छा है और नीचे भी अच्छा है। तो हम लोग नीचे जा रहे हैं अब। ओम तो पहले ही नीचे जा चुका है। इधर से भी व्यू दिखाइए। देखो पीछे स्टेशन का व्यू आ रहा है ना, बहुत अच्छा है। और आपको यहाँ पे इधर का भी व्यू दिखाते हैं। एक बार मैं जब मारूंगा तो हम लोग वीडियो अभी वीडियो तो हम लोग बना ही गए। चलो अब हम लोग नीचे आ गए हैं। प्लीज़ सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा इस वीडियो को। चलो अब जाते हैं नीचे। ओके, तो अब मैं दिखा देती हूँ उस प्लेटफॉर्म का व्यू, क्योंकि उस प्लेटफॉर्म का आपने व्यू अच्छे से नहीं देखा होगा इसलिए। ठीक है, चलो दिखा देती हूँ। उनका भी व्यू दिखा दिया। अब हम चलते हैं प्लेटफॉर्म, आपको घुमा देती हूँ पूरा, उधर से लेके उधर तक। वहाँ तक तो ये देखो। वेटिंग के लिए सीटें यहाँ पे बैठ सकते हैं। ट्रेन वेटिंग के लिए, ट्रेन आती है तो इस तरह का वेट कर सकते हैं यहाँ पे बैठ के। आगे जा रहे हैं हम लोग। आगे जा, यहाँ पे एक हाउस टाइप है लेकिन वो बंद है कितने दिनों से। देखो हम आगे गया। देखो यहाँ पे बैठने वाला ये पेड़ बहुत अच्छे लगते हैं। ट्री, ये वाली ट्री बहुत अच्छी लगती है। यहाँ से पानी निकलता है। अच्छा नहीं दिखता है लेकिन और यहाँ पे भी बैठने वाला है जो बहुत ही अच्छा लगता है। और यहाँ पे व्यू भी ब्लॉक है, यहाँ से व्यू दिखा के ठीक लगता है। यहाँ से व्यू दिखा सकते थे लेकिन ये वाली बाउंड्री जो है ना, इसकी वजह से नहीं दिखा पा रहे क्योंकि व्यू ब्लॉक हो गया। चलो चलते हैं। ज़्यादा आगे नहीं जाएंगे, बारिश भी थोड़ी थोड़ी हो रही है। अगर तेज होगी तो हम लोग जाएंगे कहाँ। तो ये देखो, नहीं तो छत के पेड़ छुप जाएंगे। पेड़ छोड़ना बचा पाएगा, ज़्यादा भीग जाएंगे तो उसके नीचे छुप जाएंगे ना, उसके नीचे। ये देखो कितनी मस्त लग रही है ना, आपको पूरा वहाँ पे जाके दिखाएंगे। बारिश नहीं होने वाली क्योंकि मौसम भी साफ है, बारिश थोड़ी थोड़ी हो रही है। और चलो उस साइड दिखा देते हैं, क्योंकि आपको मैं दिखा देती हूँ उस साइड का व्यू आगे से। देखो वहाँ पे अम्मागुड़ा लिखा हुआ है, वहाँ पे अम्मागुड़ा लिखा है, आपको दिख ही गया होगा। तो चलो अब चलते हैं हम लोग उस साइड भी जल्दी चलते हैं। हम लोग आगे पहुंच जाएंगे तो चलते जल्दी चलते हैं। यहाँ से बादल का व्यू तो बहुत ही अच्छा आता है। देखो अभी तो बारिश हो रही है थोड़ी थोड़ी, तो उतनी अच्छे से नहीं दिख रही होगी, लेकिन अब बहुत ही अच्छी बादल की यहाँ पे मौसम रहती है। तो चलते हैं आगे, जल्दी चलते हैं। इस प्लेटफॉर्म से उस प्लेटफॉर्म से पूरा वहाँ से यहाँ। तो ये देखो, नहीं तो छत के पेड़ छुप जाएंगे। पेड़ छोड़ना बचा पाएगा, ज़्यादा भीग जाएंगे तो उसके नीचे छुप जाएंगे ना, उसके नीचे। ये देखो कितनी मस्त लग रही है ना, आपको पूरा वहाँ पे जाके दिखाएंगे। बारिश नहीं होने वाली क्योंकि मौसम भी साफ है, बारिश थोड़ी थोड़ी हो रही है। और चलो उस साइड दिखा देते हैं, क्योंकि आपको मैं दिखा देती हूँ उस साइड का व्यू आगे से। देखो
वहाँ पे अम्मागुड़ा लिखा हुआ है, वहाँ पे अम्मागुड़ा लिखा है, आपको दिख ही गया होगा। तो चलो अब चलते हैं हम लोग उस साइड भी जल्दी चलते हैं। हम लोग आगे पहुँच जाएंगे तो चलते जल्दी चलते हैं। यहाँ से बादल का व्यू तो बहुत ही अच्छा आता है। देखो अभी तो बारिश हो रही है थोड़ी, तो उतनी अच्छे से नहीं दिख रही होगी, लेकिन अब बहुत ही अच्छी बादल की यहाँ पे मौसम रहती है। तो चलते हैं आगे, जल्दी चलते हैं। इस प्लेटफॉर्म से उस प्लेटफॉर्म से पूरा वहाँ से यहाँ तेरा बाल खराब हो गया है। ओए और खराब हो गया, छोड़ दीदी बग। जल्दी आगे चलते हैं, तो दौड़ रहा है। सीढ़ी से आए थे, वहाँ सीढ़ी का जाने का है, यहाँ आने का है। तो उस साइड भी उसी तरह है, तो मैं ज़्यादा आगे देखो कितनी अच्छी लग रही है ना। क्या अच्छा लगा है ब्लॉग बनाने का, तो हर दिन यहाँ पे आएंगे और ब्लॉग बनाएंगे। हाँ पागल। चलो अब आकर दिखा। ब्लॉग अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा मेरे चैनल को। तो चलो अब हम लोग तो ब्लॉग बना लिए, तो अब तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर एवरीबॉडी एंड बाय बाय।